महादेव के कई रूप आपने देखे होंगे, लेकिन आज हम आपको ऐसा रूप दिखाने जा रहे हैं जो न केवल दुर्लभ है बल्कि बेड़ा पार भी लगा देता है। ये है औगरदानी का बाल रूप। जी हाँ, वाराणसी के बटुक भैरव मंदिर में बाबा विराजते हैं अपने बालक रूप में और करते हैं भक्तों का कल्याण। कहते हैं बाबा के दर्शन जिसने कर लिए उसकी कुंडली में चल रही ग्रह दशा भी हमेशा के लिए कट जाती है। भगवान शिव का बाल रूप। हर मुश्किल पल भर में तो नवग्रहों को करेंगे बाबा शांत। कर ली अगर विधि विधान से पूजा खास, मोक्ष की नगरी काशी में बाबा कई रूपों में देते हैं भक्तों को दर्शन। लेकिन बाबा की ये मूरत बिल्कुल निराली है, भाग्य पलट देने वाली है, क्योंकि इस रूप में एक तरफ भोले शंकर का बचपन दिखता है, वहीं नवग्रहों के शक्तिशाली राजा के रौब दाब के भी दर्शन होते हैं। काशी में इस मंदिर को बाबा बटुकनाथ धाम के नाम से पुकारा जाता है। कहते हैं बाबा बटुक महादेव के बाल रूप हैं और इस बात की पुष्टि बाबा के इस मनमोहक रूप को देखते ही हो जाती है। जितना मोहक रूप उससे कहीं अधिक बाबा की चमत्कार। इस मंदिर की खासियत ये है कि भैरव जी में बटुक भैरव का इनका नाम है। बटुक मतलब 8 साल से कम बालक की होते हैं। तो इस मंदिर में मीट, मछली, मुर्गा, पंचमका द्वारा पूजा होता है। इसके अलावा बाबा को टॉफी, बिस्कुट, नारियल बलि भी होती है। यहाँ हर चीज होती है। बाबा के बाल रूप की कहानी उनके विवाह से जुड़ी हुई है। कहते हैं इसी स्थान पर महादेव ने बाल रूप धारण किया था और तभी से काशी में यहाँ औगरदानी बटुक भैरव के नाम से पूजे जा रहे हैं। जैसा रूप वैसा ही चढ़ावा। यहाँ बाबा को बच्चों की प्रिय वस्तुओं को लगाया जाता है भोग। माना जाता है कि ऐसा करने से बाबा जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं और भक्तों पर बरसाते हैं आशीर्वाद। नमामि देवं परमागम तम उमापतिं लोकगुरुं नमामि। बाबा बटुकनाथ को नवग्रहों का राजा भी माना जाता है। ये मान्यता है कि यहाँ अगर 5 शनिवार विधि विधान से पूजा कर ली जाए तो शनि, राहु और केतु की दशा शांत हो जाती है और वह कभी नहीं सताते। काशी में सूरज उगते ही बाबा बाल रूप में दर्शन देते हैं और शाम ढलते ढलते बदल जाता है उनका रूप। प्रसंगात् कलयति कलुषं मातृकुक्षौ स्थितं तामसी रूप में बटुक भैरव बन जाते हैं तांत्रिकों और साधकों की उपासना का केंद्र। ये रूप शक्ति और भक्ति का असीम केंद्र होता है, जिसकी एक झलक पाने के लिए भक्त ना तो समय की परवाह करते हैं और ना ही किसी और बंदिश की। नितराम शक्यते केन वक्तुम क्षन्तव्यो मेघनादः। वरुण मिश्रा, वाराणसी, आज तक। महादेव